अगर हिले तो गाइस समझो। बंदूक बड़ी प्यारी, गली कुछ ज्यादा लंबी है, ऊपर से इतना बड़ा मुंह, इससे गोली की रफ्तार कम है। लो अब गोलियां भी खत्म हो गई। तुम्हारे सीने पर वो क्या है? ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है, तुम तो इसके बारे में जानते होगे, तुम्हारे पास पूरा डब्बा है इनका। उससे क्या चलता है? मैं इसमें एक और चीज लगा देता, रेट्रो रिफ्लेक्टिव पैनल्स, जिससे ये गायब हो सकता। तुम इसे गायब करना चाहते हो? कूल है ना? हाँ अच्छा आइडिया है, हो सकता है मैं बनाऊं। मेरे पास एक चीज है, ये गिल्ली डंडे की गिल्ली है, मजाक कर रहा हूँ, बहुत पावरफुल हथियार है। इसे उस तरह घुमाओ, आराम से बटन दबाओ और उसकी दादागिरी पहुंच जाएगी। जानलेवा नहीं है, सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए। दूं? सौदा पक्का? क्या कहते हो? पक्का। पक्का? तुम्हारी गलती नहीं है हार्ली, याद है दादागिरी के बारे में?